मुंबई में डाई और मोल्ड उद्योग में नई नई प्रगति को सामने लाने वाला डाई मोल्ड इंडिया इस साल अपने संस्करण को बिल्कुल नए रूप में सामने लाने के लिए तैयार है। टूल एंड गेज मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया द्वारा आयोजित 2024 एडिशन एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम होगा जो उद्योग में नए मानक स्थापित करेगा। भारत के टूलिंग बाजार को मुख्य रूप से देश के मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की मजबूती से गति मिलती है। ऑटोमोटिव, एरोस्पेस और उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे उद्योगों के विकास के साथ उच्च गुणवत्ता वाले टूल और डाइस की मांग में बढ़ोतरी हो रही है जो टूलिंग बाजार को गति दे रही है। साथ ही इनमें सरकारी पहल की भूमिका अहम है। विभिन्न प्रोत्साहन और नीतिगत सुधार घरेलू और विदेशी दोनों निवेशकों को मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या विनिर्माण इकाइयां स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं जो टूलिंग समाधानों की मांग में इजाफा कर रहा है। डाई मोल्ड इंडिया 2024 का आयोजन 14 से 17 फरवरी के बीच बॉम्बे एग्जीबिशन सेंटर मुंबई में होने जा रहा है। यह प्रदर्शनी अब तक की सबसे बड़ी प्रदर्शनी होगी जिसमें 300 से अधिक प्रदर्शक 25,000 वर्ग मीटर से अधिक के विशाल क्षेत्र में एकत्रित होंगे। इस प्रदर्शनी में डाई और मोल्ड उद्योग के विभिन्न क्षेत्रों में फैली अत्याधुनिक तकनीक उत्पादों और समाधानों की संपूर्ण श्रृंखला को पेश किया जाएगा। ये एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है पूरे हमारे फ्रेटर्निटी के लिए। जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो डेवलपमेंट किया है एवरी फील्ड में डाई मेकिंग इंडस्ट्री में वो यहाँ पर एग्जिबिट कर रहे हैं यहाँ पे, और ऑल ओवर इंडिया से एंड अब्रॉड से लोग आ रहे हैं यहाँ पर देखने के लिए। और ये जो है हमारा जो हमारा ये कोशिश है कि जो हमारे जो इम्पोर्ट हो रहे हैं जो अबाउट 34% जो इम्पोर्ट हो रहे हैं उसको कम करें और ज़्यादा हम लोग यहाँ पर प्रोडक्शन नई चीज़ें जो नई बनती है यहाँ पर बनाएं और हमारे जो इम्पोर्ट जो है उनको सब्स्टिट्यूट करें। व्हाट इज द डिफरेंस इट केम प्रीवियस इयर्स टू नाउ? प्रीवियस इयर्स इट इज फिनोमिनली ग्रोइंग, ऑलमोस्ट 15% ग्रोथ इज देयर फॉर एवरी ईयर एंड देर इज अ बिग पोटेंशियल टू ग्रो इन द मैनी सेक्टर्स लाइक एरोस्पेस इज ग्रोइंग, डिफेंस इज ग्रोइंग, एविएशन इज ग्रोइंग, toy sector is improving, automotive is doing fantastic, so the growth of the segment of tool room is much bigger and we have a lot many potential. There is around 325 exhibitors compared to last year, 20% increase is there, and almost 35,000 visitors are expected in the next 4 days, and we have already got the registration of 14,000 people already registered to visit. And when you compare with last year, almost 30% stall requirement has increased. That is 25,000 square meter stall has been taken, and we have 2 halls now. And it's we have to say no to almost 70 exhibitors that we don't have space because we don't have the halls. We did not expect that this much response we will get. Yeah, it was fantastic. Yesterday the response was very good, and today also you can see the crowd. 7 countries have visited, and we have a Korea pavilion, we have Japanese delegation visited, Italy delegation is coming today, so there are 7 countries are participating here. The expectation of the exhibition is people are coming to see the technology display. You can see almost many tool makers has displayed the technologies on the automotive sector. Many, many components are displayed, as well as machinery manufacturers has displayed their latest technologies. If you see on S&T, we have launched 5-axis, we have launched graphite machines on the first time in India. That is a make in India. What is the percentage of growth? Our GDP contribution to the manufacturing is already 17%. It will go to 25% in the coming years. Not many manufacturing things are happening. We are trying to reach
the third big economy. Maybe we are trying, our Prime Minister has given a clear path of 2047, and surely with that growth we can able to reach much bigger and bigger in the coming days, and our tool room sector will grow in a bigger phase in the coming years. There are lot many potential in the Tecma India start ho ke more than 30 years ho gaya, aur hum log compared to last 30 years se mai 20 years se Tecma ke sath juda hu, aur last 4 terms mein main president bhi hu, aur hum log technically growth karna chahte hain, uske liye ye exhibition bhi ready karte hain har saal, har 2 saal mein ek baar is 13th exhibition hamara. ये एग्जीबिशन के लिए करते हैं कि टेक्निकल ग्रोथ करें, मार्केट के लिए हम लोग तो रिक्वायरमेंट को पूरा करें, इसके लिए हम लोग एग्जीबिशन पार्टिसिपेट करते हैं। अभी जो बजट पेश किया गया है, बजट से कितना बेनिफिट है या फिर क्या, किस तरह देखिए आप? अभी का प्रेजेंट बजट में हमारा कोई ऐसा कुछ ग्रोथ नहीं दिख रहा है इसके अंदर, बट GDP ग्रोथ की वजह से हमारा ग्रोथ दिख रहा है, क्योंकि लास्ट 2 साल से हमारा बिजनेस मार्केट में बहुत अच्छा ग्रोथ किया हुआ है कंपेयर टू 2 साल पहले 2019-20 के साथ। इसके लिए ये बिजनेस हमारा अभी अच्छा ग्रोथ करने वाला है, कि लास्ट 2 साल से हमारा अच्छा ग्रोथ है, उसके लिए हम लोग सब हमारा कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं ऑलरेडी हमारे इंडस्ट्री में। सर मेकिंग की बात की, मेकिंग की बात की, नहीं, मेक इन इंडिया का बात इसके लिए कर रहे हैं हम लोग कि हम लोग अभी मैक्सिमम इम्पोर्ट हो रहे हैं, 36% स्टिल हमारा इम्पोर्ट है, वो इम्पोर्ट बंद करने की वजह से हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि मेक इन इंडिया करें, मगर अभी हमको अभी भी स्टील का तकलीफ है, उस टीम में इंपोर्ट करके उसमें मोल्ड बनाते हैं, मगर अभी हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में मैक्सिमम हम इंडिया में बना के मेक इन इंडिया करना चाहते हैं, वो भी हमारा एम है कि नेक्स्ट 4 ईयर के अंदर 100% इंपोर्ट बंद करें, स्पेशली मोल्ड मेकिंग मोल्ड्स को, तो हमारा कोशिश है इसके ऊपर। सर,